गधा रहा गधाई एक जंगल में एक शेर रहता था गिदड़ उसका सेविक था जोड़ी अच्छी थी शेरों के समाज में तो उस शेर की कोई इज्जत नहीं थी क्योंकि वह जमाने में सभी से दूसरे शेरों से युद्ध हार चुका था इसलिए वह अलग अलग थलग रहता था उसे गिद्दड़ जैसे चम चमचे की सख्त ज़रूरत थी जो चौबीस घंटे उसकी चमचागिरी करता रहे गिद्दड़ को बस खाने का जुगाड़ चाहिए था पेट भर जाने पर गिदड़ हो जाता। एक दिन शेर ने एक बिगड़ल जंगली सांड का शिकार करने का साहस कर डाला सांड बहुत शक्तिशाली था उसने लात मारकर शेर को दूर फेंक दिया जब वह उठने को हुआ तो सांड ने फां करते हुए शेर को सिंगों से एक पेड़ के साथ रगड़ दिया किसी तरह शेर जान बचाकर भागा शेर सिंगों की मार से काफ़ी जख्मी हो गया था कई दिन बीते परंतु शेर के जख्म टीके होने का ठीक ठीक हो ठीक होने का नाम नहीं ले रहे थे ऐसी हालात में वह शिकार नहीं कर सकता था स्वयं शिकार करना गिद्दड़ के बस का नहीं था दोनों के भूखों भूखों मरने की नौबत आ गई शेर को यह भी भय था कि खाने का जुगाड़ समाप्त होने के कारण गिद्दड़ उसका साथ न छोड़ जाए शेर ने एक दिन उसे सुझाया देख जख्मों के कारण दौड़ नहीं सकता शिकार कैसे करूं? तू जाकर किसी बेखूफ से जानवर बेखूफ से जानवर को बा बातों में फंसा कर यहाँ ला मैं उस झाड़ी में छिपा रहूंगा गिद्दड़ को भी शेर की बात जच गई वह किसी मूर्ख जानवर की तलाश में घूमता घूमता एक कस्बे के बाहर नदी घाट पर पहुँचा वहाँ उसे एक मरियल सा गधा घास का मुँह है मारता नजर आया वह सकल से ही बेवकूफ़ लग रहा था गिद्दड़ गधे के निकट जाकर बोला पाई लागूँ चाचा बहुत कमज़ोर हो हो ऐ हो बा क्या बात है गधे ने अपना दुखड़ा रोया क्या बताऊं भाई जिस धोबी का मैं गधा हूँ वह बहुत क्रूर है दिन भर ढुलाए करवाता है और चारा कुछ देता नहीं है गिद्धड़ ने उसे न्योता दिया चाचा मेरे साथ जंगल चले चलो न वहाँ बहुत हरी हरी घास है खूब चरना तुम्हारी सेहत बन जाएगी गधे ने कान फड़फड़ाए राम राम मैं जंगल में कैसे रहूँगा जंगली जानवर मुझे खा जाएंगे चाचा तुम्हें शायद पता नहीं कि जंगल में एक बुगला भगत जी का सत्संग कर सत्संग हुआ है वह था उसके बाद सारे जानवर शाकाहारी बन गए हैं अब कोई किसी को नहीं खाता गिदड़ बोला और कान के पास मुँह ले जाकर दाना फेंका चाचू पास के कस्बे में कस्बे से बेचारी गधी भी अपने धोबी मालक के अत्याचारों से तंग आकर जंगल में आ गई थी वहाँ हरी हरी घास खाकर वह खूब लहरा गई तुम उसके साथ घर बसा लेना गधे के दिमाग पर हरी हरी घास और घर बसाने के सुनहरे सपने छाने लगे वह गिद्दड़ के साथ जंगल की ओर चल दिया जंगल में गिद्दड़ गधे को उसी झाड़ी के पास ले गया जिसमें शेर छिपा बैठा था इससे पहले कि शेर पंजा मारता गधे को झाड़ी में शेर की नीली बतियाँ की टहर ट्रह चमकती आंखें नजर आ गई, वह ट्रककर उछला गधा भागा और भा भागता ही गया भागा और भागता ही गया शेर भुजे सवर में गिद्दड़ से बोला भाई इस बार मैं तैयार नहीं था तुम उसे दोबारा लाओ इस बार गलती नहीं होगी गिदड़ दोबारा उस गधे के तलाश में कस्बे में पहुंचा उसे देखते ही बोला चाचा तुमने तो मेरी नाक कटवा दी तुम अपनी दुल्हन से डर कर भाग गए उस झाड़ी में मुझे दो चमकती आंखें दिखाई दी थी जैसे शेर की होती हैं मैं भागता न तो क्या करता गधे ने शिकायत की गिद्दड़ झूठ मूठ माथा पीट कर बोला चाचा ओ चाचा तुम भी मूर्ख हो उस झाड़ी में तुम्हारी दुल्हन थी जाने कितने जन्मों से वह तुम्हारी राह देख रही थी तुम्हें देखकर उसकी आंखें चमक उठी तो तुमने उसे शेर समझ लिया गधा बहुत लज्जित हुआ गिद्दड़ की चाल भरी बातें भी ही ऐसी थी गदा फिर उसके साथ चल आया चल पड़ा जंगल में झाड़ी के पास पहुंचते ही शेर ने नुकुली पंजों से उसे मार गिराया इस प्रकार शेर व गिद्दड़ का भोजन जुटा सीख दूसरों की चिकनी चुपड़ी बातों में आने की मूर्खता कभी नहीं करनी चाहिए